अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है तमाम दोस्तों, ठीक हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होगे, खैर खैरियत से होगे। ये हमारे पास सऊदी अरब के शहर तराइफ का शाम का मंज़र है। आज दिन भर बारिश होती रही है, काफ़ी बारिश रही है पूरा दिन भर। अभी भी बादल आए हुए हैं और ये शहर के मनाज़र हैं बारिश के बाद के। गाड़ियाँ आ रही हैं, गाड़ियाँ जा रही हैं। ये होटल वगैरह हैं।